अगर आपका पैर एक छोटा एक बड़ा हो गया, आपको चलने में भी महसूस होगा कि एक तरफ झुकाव ज्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि आपका जो पैर है वो छोटा हो गया। इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो कमर है वहां से परेशानी है। कमर के नीचे जो आपका कूला होता है, जब उसका बैलेंस बिगड़ जाता है, किस वजह से, जब आपकी कमर में या फिर घुटनों में कोई परेशानी आ जाए, उसके बाद आपके पैरों की जो लेंथ है वो थोड़ी चेंज हो जाती है, जिसका करेक्शन करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल रिजॉल्व हो जाती है, जिसके लिए हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करते हैं। तो अगर आपका पैर छोटा बड़ा हो गया है तो ये ट्रीटमेंट भी आप ही के लिए है। थैंक यू।